आज आपको एक ऐसी दुआ के बारे में बताया जाएगा। ये हिंदुओं की आयुर्वेदिक किताब में लिखा है। ये दवाई अगर दे दी जाए तो कोई मरीज़ सीने के मर्ज़ से नहीं मरता। इस दवाई का नाम है जेस्टेशिया। ये सीने की अमराज में कोई भी तकलीफ़ हो, जो आप कोई भी मर्ज़ हो जो सीने में हो, उसके लिए ये सबसे अच्छी दुआ है। इस दवाई का नाम जो मैंने बताया है जेस्टेशिया। ये अगर 30 में मिल जाए तो दिन में 3 बार इस्तेमाल करें। अगर 200 में मिल जाती है तो 5 से 7 कतरे सुबह शाम कुछ दिन इस्तेमाल करें। एक हफ़्ते के अंदर अंदर आप देखेंगे अल्लाह के कितने फ़ज़ल हो गए और आपके वो सीने की तकलीफ़ से है वो निजात मिल